गाइस आज के चैलेंज है बिना आवाज के इस पैकेट को फाड़ना है। जो कोई फाड़ ले जाएगा वो बच जाएगा, जो कोई नहीं फाड़ पाएगा उसे मैं फाड़ दूंगा। रेडी रेडी चलो फाड़ो फाड़ो। ये तो गाइस सेकंड चांस अनुभव की है, अब देखते हैं फाड़ पाते हैं कि नहीं। रेडी कान बंद कर लो अपने, कान बंद करो कान। कर लेंगे जल्दी जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो।